एवरीवन, वेलकम बैक। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि आज हमारे पास ऑडी Q3 का ECM आया है। ये ECM के अंदर प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है और स्कैनिंग में कोड इसका फ्यूल इंजेक्टर सप्लाई वोल्टेज ग्रुप बी का एरर आ रहा है। उसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। और इसके अंदर भी आप देख सकते हो कि EDC 17C46 वाला ही ECM आता है जो लॉरा सुपर वगैरह में आता है नॉर्मली। तो अभी इसके ऊपर हम लोग काम करते हैं। काम करने के बाद आपको दिखाते हैं ये प्रॉब्लम किस तरह से सॉल्व होती है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि हमने ECM अभी ओपन कर दिया है। ये वाला जो सेक्शन है इसका इंजेक्टर सेक्शन है। यहाँ पे हमें ये हाई साइड का सेक्शन है, ये इंजेक्टर सेक्शन आता है इसमें। और जो दिक्कत आती है वो ये साइड में ही आती है। तो हम लोग अभी इसको टेस्टिंग कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं एक कंपोनेंट सारे दिखाते हैं आपको चेक करने के बाद, काम करने के बाद। तो फ्रेंड, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि ये ऑडी Q3 का ECM हमने रिपेयर कर दिया है। ये रिपेयरिंग सक्सेसफुली हो चुका है। तो आप लोगों को भी अगर अपना ECM रिपेयर करवाना है तो मुझसे कांटेक्ट करें। मेरा नंबर आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा। और ये ECM जो है खपोली से आया था हमारे पास। तो आप भी ऐसा अपना ECM मुझे कोरियर कर सकते हैं। मैं आपको काम करने के बाद रिटर्न कोरियर कर दूँगा।